Okay, good evening students. Today's topic finally is succession planning. For the same you have been given some case study for your test also. Now we shall be talking about some theoretical aspect of succession. However, you already know what is succession planning, but let me tell you. Succession means in Hindi as we call it Uttaradhikari. So naturally succession planning, if we talk about it in the corporate, it essentially means replacement of the top management. A person who is in a key position in the top management, he needs to be replaced by somebody who is suitable for that position. Now this only not only holds true for the topmost level, but at many key positions succession planning can happen. It is not only the CEO or the chairman of the company who is holding the key position. There are other levels and other departments also in which key persons are managing the show within the corporate, and their replacement needs to be planned. So in a way you can say succession planning, in other words, can be said as replacement planning also. So not only at the top management, of course essentially it is all about top management, but then again it can be applied to various key position within the functioning of a company. Now what is succession planning? So succession planning is a strategy for identifying and developing future leaders as a company, not just at the top as I said, but for major roles at all levels. So important key people, we need to replace them, then the suitable person, he will succeed in his place, and this is all about your succession planning. Because if that person leaves the organization because any XYZ reason, then that vacuum should not be created. वो खाली जगह नहीं रहनी चाहिए, एंड इट शुड बी मैनेज बाय सम सुटेबल एंड केपेबल पर्सन. सो इट हैज बिजनेस प्रिपेयर फॉर ऑल कंटिजेंसीज. कंटिजेंसीज का मतलब कोई भी इमरजेंसी, बाय प्रिपेयरिंग हाई पोटेंशियल वर्कर फॉर एडवांसमेंट, यानी कि उनको बढ़ावा दिया जाए जिनमें पोटेंशियल है और वो उन की पोजिशंस को हासिल कर सके अगर वो खाली हो जाती है किसी भी रीजन से. दैट्स अनदर थिंग. ठीक है, सो दैट इज ऑल अबाउट योर सक्सेशन प्लानिंग. सो प्रिपेयरिंग पीपल फॉर ऑल इमरजेंट सर्कमस्टांसेज, सो दैट इफ देर इज अ प्लेस बींग फॉलिंग वैकेंट, इट मे बी रिप्लेस बाय सम सुटेबल पर्सन. नाउ देर आर सेकेंड सेवन स्टेप्स प्लानिंग फॉर सक्सेशन दैट कैन बी अप्लाइड इन इनकॉर्पोरेट. बी प्रोएक्टिव विद अ प्लान. प्रोएक्टिव मीन्स हमें पहले से सोच समझ के रखना है कि इफ समबडी गोज एट अ की पोजिशन और something happens, then how to fill up that gap. There should be suitable person groomed beforehand, and for this you need planning, you need foresight, you need future planning, you need some thoughtfulness that if this contingency takes place, then how we are going to face it, how we are going to create environment where people may be groomed. So we have to be proactively planning for this. Sometimes you will know well in advance if a hard to replace team member is going to leave the company. A planned retirement is a good example. Now this is an example where everything is settled and we know that after 1 year somebody is leaving at the top and he needs to be replaced by some good person, equally good person in his place. Now this is a planned one. In this lot many things can be done beforehand. Few people, those who are can manage that particular key position, may be groomed beforehand so that when their retirement happens or because of any XYZ reason they leave the organization, they may be suitably placed in their place. But other times you will be caught off guard. Off guard matlab achanak se hota hai aur tumhare paas koi solution nahi hai. By a sudden and potentially disorienting staff departure, that's why you need a plan. To kai bar kya hota hai ki achanak se koi aisi contingency, maan lijiye death ho gayi kisi, इस चीज का कोई नहीं सोच सकता, बाकी चीजें सोचिए. अब ऐसे में क्या है कि अगर कोई सुटेबल पर्सन हमें लग रहा है या हमने ग्रूम किया हुआ है या हमने ये सोचा हुआ है कि अगर कोई भी एक्सवाइजेड कंटिजेंसी होती है तो ये बंदा उसको रिप्लेस कर लेगा. तो यू हैव टू प्रोएक्टिवली प्लान. हमें पहले से प्लानिंग करके रखनी पड़ती है टू वार्ड ऑफ एनी काइंड ऑफ कंटिजेंसी विच में बिफॉल एनी टाइम इन फ्यूचर. ठीक है. Now, first consider all the key roles on your team and answer these two questions. What's the day-to-day impact of exposition in our company or department? कि इस बंदे का हमारे रोजमर्रा के company को चलाने में क्या असर है? If the person currently in exposition left,
हाउ वुड दैट इफेक्ट अवर ऑपरेशन. ऑब्वियसली किसी के जाने ना आने से क्या फर्क पड़ता है, इसका एस्टिमेशन वी हैव टू एस्टिमेट दैट इफ अ पर्सन लीव देन व्हाट इफेक्ट इट इज गोइंग टू हैव ऑन अवर ऑपरेशनल कैपेबिलिटी ऑफ अवर ऑर्गेनाइजेशन. ये बड़ा सोचना पड़ता है. तो जो पहला पॉइंट अभी तक जो सबसे क्रूशल किया, यू हैव टू प्रोएक्टिवली प्लान ऑल द कंटिजेंसीज फॉर की पीपल सो दैट इफ समथिंग इवेंचुअली हैपेंस देन वी आर प्रिपेयर्ड फॉर इट एंड इफ नॉट प्रिपेयर्ड एट लीस्ट वी आर एबल टू पुट सम एबल पर्सन इन हिज प्लेस. इट मे बी दैट द पर्सन हु इज बीइंग रिप्लेस्ड मे नॉट बी इक्वली मैचिंग अप टू हिज कैलिबर बट चांसेस आर दैट इफ वी हैव सम प्लान इन आवर माइंड फॉर की पोजिशन देन वी कैन ऑफकोर्स सेट ऑफ एनी काइंड ऑफ कंटिजेंसी. नाउ पॉइंट नंबर टू से पिन पॉइंट सक्सेशन प्लानिंग. वंस यू हैव अ हैंडल ऑन द रिपल इफेक्ट दैट द डिपार्चर ऑफ सर्टेन एम्प्लॉई नॉट कॉज चूज टीम मेंबर्स हु कुड पोटेंशियली स्टेप इन टू देयर पोजिशन. रिपल इफेक्ट का मतलब होता है एक चीज दूसरे को इफेक्ट करती है. एक की पर्सन चला जाता है उसका असर बाकियों पर भी पड़ता है. इस चीज को वार्ड ऑफ करने के लिए वी कैन चूज टीम मेंबर हु कुड पोटेंशियली स्टेप इन टू देयर पोजिशन. यानी कि हम पहले से चूज करके रख सकते हैं कि ये लोग इन की पोजिशन पे आ सकते हैं या उनको रिप्लेस कर सकते हैं. सो सर्टेन क्वेश्चन आर टू बी आस्क्ड दैट इफ वी वर टू हायर फॉर एक्स पोजिशन इंटरनली विच एम्प्लॉय वुड बी द स्ट्रांगेस्ट कैंडिडेट फॉर स्टेपिंग इन टू दिस रोल. अब मान लीजिए कोई एक की पोजिशन है, ठीक है. हम जानते हैं कि रिक्रूटमेंट दो तरह का होता है, इंटरनल रिक्रूटमेंट एंड एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट. नाउ वी आर प्लानिंग फॉर इंटरनल रिक्रूटमेंट देन वी शुड नो दैट इफ दिस पर्सन नीड्स टू बी रिप्लेस और सक्सीडेड देन हु वुड बी द बेस्ट पर्सन टू रिप्लेस. दैट्स व्हाई इट इज सेइंग स्ट्रांगेस्ट कैंडिडेट. सबसे प्रमुख दावेदार कौन होगा इस पोजिशन को ऑक्यूपाई करने का जो कि खाली होगी. नाउ वुड दिस कैंडिडेट नीड ट्रेनिंग एंड इफ सो ऑफ व्हाट टाइप. तो हमें पहले से यह भी अंदाजा होना चाहिए कि भाई एक पर्टिकुलर पोजीशन में क्या क्या रिक्वायरमेंट है. अगर बंदे में वो कैलिबर है, पोटेंशियल है, तो हम उसे फर्दर ग्रूम करके ट्रेनिंग के द्वारा क्या हम उसको और केपेबल बना सकते हैं सो दैट वेन एवर देर इज अ नीड दिस पर्सन कैन रिप्लेस दैट वैकेंट पोजिशन विच इज फॉलिंग वैकेंट एंड मे सक्सीड इट सक्सेसफुली. वाइल द ऑब्वियस सक्सेसर टू एनी रोल मे बी द पर्सन हु इज इमीडिएटली नेक्स्ट इन लाइन इन द ऑर्गेनाइजेशन चार्ट. जनरली यही होता है कि प्रेसिडेंट को वाइस प्रेसिडेंट रिप्लेस करेगा. बट डोंट डिस्काउंट अदर प्रोमिसिंग एम्प्लॉयज. बट जरूरी नहीं है कि वही करे, उसके नीचे के भी एक आध पोजिशन नीचे के भी कुछ बंदे बहुत प्रोमिसिंग हो सकते हैं जो कि उसकी पोजिशन को रिप्लेस बहुत अच्छी तरह से करेंगे. ऑब्वियसली जब हम एक टॉप मोस्ट पोजिशन को रिप्लेस करने का सोचते हैं तो नेक्स्ट इन सेकेंड इन कमांड को ज्यादा सोचा जाएगा. बट थर्ड इन कमांड भी अच्छा हो सकता है, फोर्थ इन कमांड भी अच्छा हो सकता है, उसके नीचे एक आध स्टेप नीचे. तो हमें उस चीज का भी उसको भी अंडर एस्टिमेट उन लोगों को भी नहीं करना है कि अगर वो कैपेबल है सो दे कैन बी पुट ऑन द टॉप मोस्ट पोजिशन एज वेल. नाउ लुक फॉर पीपल हु डिस्प्ले द स्किल नेसेसरी टू थ्राइव इन हायर पोजिशन रिगार्डलेस ऑफ देयर करेंट टाइटल. अब ये है कि भाई दीज पीपल हैव द नेसेसरी स्किल टू मैन हायर पोजिशंस एंड रिगार्डलेस ऑफ देयर करंट टाइटल. चाहे वो दो तीन स्टेप नीचे के हों बट दे आर केपेबल एनफ कि वो अपनी स्किल्स उनकी इस तरह की है कि वो उसको प्रदर्शित कर सके. दे आर एबल टू डिस्प्ले इट एंड थ्राइव. थ्राइव का मतलब सक्सेसफुल हो उन हायर पोजिशन को मैनेज करने में. तो ऐसे लोगों की हमें आवश्यकता पड़ सकती है. द बॉटम लाइन टू अंडरस्टैंड इज दैट जनरली द पर्सन सेकेंड इन कमांड आफ्टर द टॉप मोस्ट पोजिशन इज ऑब्वियसली taken to be the choice, but he may not be that capable. In that case, third or fourth position, one or two step below any person who is more capable may be replacing that key position, right? And he may successfully manage that thing also. So with this we will end our lecture here. Further we will continue.